हेलो जी, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आशा करता हूँ सब बढ़िया होंगे, मैं भी बढ़िया। तो भाई लोग उठ चुके हैं, नहा धो के रेडी भी हो चुके हैं और बैग भी रेडी कर दिया है और अब है बस देरी है तो सिर्फ निकलने की देरी है। यहाँ से निकलते हैं, जाएंगे पहले बस स्टैंड, बस स्टैंड के बाद जाएंगे रेलवे स्टेशन। रेलवे स्टेशन से हमारी ट्रेन है शाम को 6 बजे, वो छोड़ेगी हमें तिरुपुर, कौन सा नाम है, तिरुचुपल्लवी, मंडपम से तिरुचुपल्लवी। तो भाई लोग हो चुके हैं ऑल सेट, बैग भी लगा दिया है। तो अब निकलते हैं इस रूम से, रूम को अलविदा बोल के। तो भाई लोगों होटल से चेकआउट ले लिया है, अब आ गए बाहर यहाँ होटल में चाय पीने के लिए। निकलते हैं बस स्टैंड। तो भाई लोगों रामेश्वर के बस स्टैंड पर पहुँच गए हैं। बस देखते हैं कौन सी है जो मंडपम में रेलवे स्टेशन से जाएगी। तो आगे है बसें खड़ी हैं काफ़ी, जाते हैं बस को पूछते हैं, फिर चलते हैं मंडपम रेलवे स्टेशन। भाई लोग बस में बैठ चुके हैं, बस हमारी रवाना हो चुकी है मंडपम रेलवे स्टेशन के लिए। तो भाई लोग फाइनली पहुंच चुके हैं मंडपम रेलवे स्टेशन। और रामेश्वर से मंडपम आने के लिए आपको सुविधा मिल जाएगी, टैक्सी की मिल जाएगी, बस की मिल जाएगी। अगर गवर्नमेंट बस लेके आओगे तो आपको लगेगा 15 रुपये पर पर्सन, और टैक्सी लेके आओगे तो समथिंग 600 रुपये का चार्ज लगेगा पर पर्सन। आपके पास मोटा पैसा है तो टैक्सी लेके आइएगा, पर्सनल टैक्सी लीजिएगा। वो 900 बोलेगा, फिर आपको लास्ट 600 में उतार देगा। और वो पहले 900 बोले तो आपके पास मोटा पैसा है, 900 में हाँ बोल दीजिएगा ना। तो ये है अपने मंडपम रेलवे स्टेशन और ये हमारी ट्रेन खड़ी है जो कि शाम को 6 बजे रवाना होगी यहाँ से। तो अभी चलते हैं, ट्रेन में बैठेंगे या फिर थोड़ी देर बाहर बैठते हैं। ट्रेन तो क्यों बंद है ना, तो गर्मी हो जाएगी। भाई लोगों सुबह सिर्फ चाय पी थी, भूख तो लगी है। यहाँ खाने के लिए सब नॉन वेज है, तो नॉन वेज अच्छा है, हम कभी खाते नहीं नॉन वेज तो ले लिया चिप्स और बिस्किट। अभी करते हैं थोड़ा नाश्ता, खाना खाएंगे या तो शाम को या फिर दोपहर में कहीं देखते हैं जगह। हाँ भाई काकू 50 रुपये वाला डूल है। तो भाई लोगों पूरे मंडपम में घूम लिया यार, एक भी ऐसी कोई शॉप नहीं है जहाँ पर वेज खाना मिले। लगभग 10 किलोमीटर घूमने के बाद एक कोई छोटी सी शॉप मिली जहाँ पर वेज खाना था। तो इतना सा पैक करवाया, थोड़ा बहुत नाश्ता भी कर लिया वहीं पे ही। ये पैक करवा लिया क्योंकि 6 बजे तक है हमारा यहाँ से ट्रेन है, तो 6 बजे तक भूखे मर जाएंगे यार, क्योंकि खाना खाया नहीं सुबह से। तो इतना सा ले लिया, थोड़ा बहुत है इसमें। वापस आ गए हम हमारे प्लेटफॉर्म पे। हम यहाँ करते हैं थोड़ी रेस्ट। भाई लोगों 5:30 हो चुकी है और हमें वैसे आधा घंटा पड़ा अभी तक ट्रेन रवाना होने में। वैसे फ्री बैठे क्या कर रहे हैं, ट्रेन के गेट खुल गए तो बैठते हैं ट्रेन के अंदर। तो भाई चलो चलते हैं। चलो भाई लोग आ चुके हैं ट्रेन में, बैठ गए हैं। पूरी ट्रेन तो देख लो खाली पड़ी, पूरी खाली पड़ी है। मेरी सीट है ये 34 नंबर वाली, मिडिल वाली। भाई की उधर देखते हैं। भाई लोग ट्रेन में बैठते करते थोड़ा नाश्ता स्टार्ट, क्योंकि भाई सुबह से गाइस ये क्या है, कोई जानता हो तो बताना ज़रा कमेंट में। कमेंट से क्या करो, साथ तो व्यू देते हो आप। लोग अपना वेज थाला आ चुका है, चपाती है, राइस है और इडली है। खाते हैं खाना। रात के बज चुके हैं 8। भाई लोगों 11 बज चुके हैं और उतर चुके हैं ट्रेन से, क्योंकि स्टेशन जो है हमारा तिरुचुपल्लवी, और इस स्टेशन पे हमारा होल्डिंग रहेगा समथिंग 8 घंटे का। मॉर्निंग में होगी वापस हमारी ट्रेन है। तो देखते हैं क्या सुविधा मिलती है हमें, खाना वाना पहुँच चुका है। देखते हैं क्या सुविधा मिलती है हमें रहने के लिए, सोने के लिए। नींद तो बहुत तेज़ की आ रही है रियली यार। जस्ट आँख खुली और जस्ट लगा कि हो यही स्टेशन है, फटाफट से उतर गया। ओ भाई ये इतना अजीब सा नाम है यार, एक बार तो पढ़ने में भी पूरा अजीब सा लगता है, पढ़ा ही नहीं जाता। तो भाई लोग लिफ्ट से होकर आ गए हम फर्स्ट फ्लोर पे और हम यहीं पे करेंगे कहीं होल्डिंग। नीचे कोई था एक हॉल में क्या है, मच्छर ज़्यादा थे। साफ़ सफाई तो है बट मच्छर ज़्यादा थे, तो उससे ज़्यादा साफ़ सफाई यहाँ है और चारों ओर से खुला है। तो यहीं करेंगे थोड़ी रेस्ट, फिर जाके नीचे बैठ जाएंगे 4 बजे करीबन। लो भाई लोगों ये हमारा स्टे एरिया, ये मेरी और उधर प्रताप से सो रहे हैं। तो ये अपना बेड है आज रात का, यहीं करेंगे आज रेस्ट। भाई लोगों करते हैं अब रेस्ट और इस व्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए
जय श्री राम सभी को। मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में कल मॉर्निंग ट्रेन में।